क्या आप जानते हैं कि पहले के समय में लोग प्लास्टिक के नहीं बल्कि पलाश के पत्तों के पत्तल और दोनों का इस्तेमाल करते थे। जी हाँ, पलाश के पत्ते, जिन्हें स्थानीय भाषा में खाकरा, ढाक या टेसू कहा जाता है, इसके मजबूत पत्तों से ये पत्तल दोने बनाए जाते थे। पत्तों को बांस की छोटी सीख से सिलकर सुंदर पत्तल और दोने तैयार किए जाते थे। शादी हो चाहे भंडारा, इसी पत्तल का इस्तेमाल हर कार्यक्रम में किया जाता था। पर्यावरण के लिए जितने सुरक्षित ये पत्ते हुआ करते थे, आजकल के प्लास्टिक वाले पत्तल दोने उतने ही ज्यादा हानिकारक हैं। ये हमारी पुरानी भारतीय परंपरा है, हमारी पहचान है, पलाश के पत्तों से बने हुए पत्तल दोने। पुराने लोग तो अधिकतर इसके बारे में जानते हैं, लेकिन नई जो जनरेशन है उन्हें इसके बारे में बहुत कम पता है। अब आप नीचे कमेंट्स में बताएं कि क्या आपने कभी इन पत्तलों में खाना खाया है। ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे पेज को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें।